दोस्तों एक्शन मूवी में साउंड इफेक्ट नहीं होगा तो एक्शन मूवी बिल्कुल ही बोरिंग लग रही होगी। पर एक्शन मूवी में साउंड इफेक्ट कैसे करते हैं क्या आप जानना चाहोगे? पहला साउंड इफेक्ट है बोन ब्रेकिंग। साउंड इफेक्ट करते हैं फोल्ड आर्टिस्ट। ये देखिए फोल्ड आर्टिस्ट बोन ब्रेकिंग कैसे सब्जी मोरों से करते हैं, और तलवारबाजी का फोल्ड आर्टिस्ट कैसे करते हैं वो आप देख सकते हैं। दो लोखंड की चीज़ों को एक दोस्त से लगा के ऐसा तलवारबाजी का साउंड इफेक्ट करते हैं। और शरीर पे बुक्के मारने वाला साउंड इफेक्ट फोल्ड लेटिस मांस पे बुक्के मार के करते हैं, जैसे कि चिकन पे। ये फैक्ट सुन के